तो हेलो दोस्तों, ये सब बंदे अपने घर के अंदर एक गेम खेल रहे होते हैं जो ये डिब्बा को पूरा पार कर दो, ढेर सारा पैसा और एक आईफोन मिलेगा। तो ये दूसरे नंबर पे बंदा ये डिब्बे को पार करने की कोशिश करता है, लेकिन दूसरे पे ये आउट हो जाता है। तब तीसरे नंबर पे इस लड़की का बारी आता है जो ये एक दो डिब्बा आराम से चली जाती है, लेकिन ये भी तीसरे पे जाते जाते ये भी आउट हो जाती है। तो फिर से इस लड़की का बारी आता है। तो भी लड़का ट्राई करता है और दो तीन डिब्बा आराम से अच्छे से पार कर लेता है, लेकिन चौथे डिब्बे पे भी आके लटक जाता है। तो गाइस, क्या पता कौन सा किसको मिलेगा आईफोन और किसको मिलेगा पैसा, ये जानने से पहले उससे पहले आप लोगों को अगर आप भी इस इंडियन फ्लैग को प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव मम जरूर लिखें।